राउूदब्ल मिनशी कौन बसमिल्लर रीम अमालकम व नादरी हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर आफ़ीत से होंगे नादरी बहुत से लोग ऐसे होते हैं चाहे वह ख़वा हों या मर्द हजरात हों छोटे बच्चे हों या बूढ़े हों उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी तबीयत में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होती है वो कोई भी काम करना चाहते हैं तो उसको सोचे समझे बगैर जल्दबाजी में आकर उस काम को शुरू कर देते हैं या जब भी उन्हें कोई काम कहा जाए तो बात को पूरा सुने बगैर वो काम की तरफ लपक पड़ते हैं भाग पड़ते हैं वो काम को करते हैं लेकिन फिर उस काम के अंदर किसी न किसी वजह से कोई नुकसान हो जाता है कोई लॉस हो जाता है या वो काम सही नहीं हो पाता या वो काम करना किसी और तरीके से होता है वो करते किसी और तरीके से ही हैं तो इससे फिर बड़ी परेशानी बढ़ती है सब के लिए खुद उस इंसान के लिए भी बड़ी परेशानी बनती है फिर बाद में वो पछताता है कि काश के पहले मैं इस काम का पहलू देख लेता पहले मैं मुकम्मल तौर पर इसको समझ लेता फिर ये काम करता लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ जल्दबाजी की वजह से होती है और ये जल्दबाजी किसी न किसी इंसान की तबीयत के अंदर दाखिल होती है फितरी तौर पर उस इंसान के अंदर दाखिल होती है तो अगर चाहती हैं कि ये जल्दबाजी इंसान के तबीयत से खत्म हो जाए और वह मुकम्मल तौर पर बुर्दबाद और संजीदा होकर काम करे काम को समझ कर फिर उसको पूरा करे तो उसके लिए आप ये अमल कर लें इन शह इस अमल के बरकत से तबीयत के अंदर जितनी भी जल्दबाजी है वो खत्म हो जाएगी और तबीयत के अंदर सीरियसपन पैदा हो जाएगा वो अमली है कुरान पा का पारा नंबर है पंद्रह सुबहानी सरत बनी इसराइल बनी इसराइल की आयत नंबर है ग्यारह इसका आखिरी हिस्सा वकैन वकैन इसको पढ़ना है जिसका तर्जा है कि इंसान बहुत जल्दबाज है इसको आपने पढ़ना है इसके पढ़ने का तरीका ये है कि जो इंसान जल्दबाज है अगर वह खुद अमल करना चाहे तो वो खुद कर ले अगर वो नहीं करता उसके घर वाली हैं उसके दोस्त अहबाब हैं उसकी बीवी है या उसकी औलाद है जो भी उसके तो रिलेटेड हैं वो चाहते हैं कि इस इंसान के अंदर ये तबीयत के अंदर जो जल्दबाजी है ये खत्म हो जाए और संजीदापन पैदा हो जाए और काम को समझने की कोशिश करने वाले बन जाए तो उसके जो रिलेटेड हैं उन में मसीबी को ये अमल करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं उसका तरीका ये है अगर इंसान खुद करना चाहे तो वो बैठ कर दो रकत नफरस पढ़ कर वहाँ बैठकर अव्ल आखिर तीन तीन मरतबा जरूर पाक और दरमिया में ग्यारह मरतबा इस आयत को पढ़कर अपने हाथों बर्तन करके अपने पूरे जिसम के ऊपर हाथों को फेर ले और ये जब तक आपकी तबीयत के अंदर जल्द जल्दबाजी खत्म नहीं होती तब तक आपने इस अमल को करना है वो चाहे सात दिन हो ग्यारह दिन हो इक्कीस दिन हो या इकतालीस दिन हो जब तक आपकी तबीयत समझेगी नहीं लेकिन जैसे ही आप ये अमल करेंगे उसी वक़्त से आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएगा और अगर वो खुद नहीं करता कोई और जो लोग उसके रिलेटेड हैं वो करना चाहते हैं तो उनका तरीका ये है कि वो पानी के ऊपर दम कर दें कोई पानी ले लें कि जूस हो या कोई मशरूब हो या पानी हो वो लेकर उस पर दम कर दें फिर वो पानी उस मतलब शख्स को पिला दें और हल्का हल्का पानी के हाथों पर पानी लगा कर हल्का हल्के उसके जिसम के ऊपर छीटे मार दें कि जिसके उसके सर से लेकर पाँव तक उसके जिसम के ऊपर हल्के हल्के छीटे पड़ जाएं तो आपने फिर ये करना है तो ये भी आपने उस वक्त तक करना है जब तक उसकी तबीयत में जल्दबाजी ख़त्म नहीं होती इन जैसे ही आप ये अमल करेंगे फौरी आपको फ़र्क महसूस होगा और तबीयत के अंदर से जल्दबाजी आहिस्ा आहिस्ा ख़त्म होना शुरू हो जाएगी और आपकी जो परेशानी है और आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाएगी और इन ज़िंदगी में इस तरह की हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी और आपकी तबीयत में मुकम्मल तौर पर संजीदापन पैदा हो जाएगा और हर काम को समझने की मुकम्मल तौर पर जो सलाहियत है वो पैदा हो जाएगी इन दुआ है कि लल पाकर हम सबको हर किस्म के जल्दबाजी से महफूज रखें आमीन आमीन। अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़